अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अब ये गौर से देखें कि इस वीडियो में एक तरफ डॉग जो है ना चिकन खा रहा है और दूसरी तरफ चिकन जो है ना सेल कर रहा है। ये अजीब ही माजरा है, ज़रा गौर से देखें। अगर आपको समझ आए तो प्लीज़ कमेंट में बताएं और लाइक कर दें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।